लगता है काजल तुम्हारे लिए एक ठेला गाड़ी खरीदना पड़ेगा। अरे ये क्या रामू भाई, अपने प्रेग्नेंट बेबी को पैदल ही ले जा रहे हो? तुम्हें कुछ शर्म है? तुम भिखारी के भिखारी ही रह जाओगे। पता नहीं यार, ये अमीर लोगों को हम जैसी गरीब लोगों की खुशी क्यों बर्दाश्त नहीं होती। आज वो सामू मेरी बेबी के सामने मेरे बेइज्जती कर दिया। अरे बाप रे, मुझे तो बहुत ही ज्यादा चोट लग गया। पर क्या करूँ, अगर मैंने आज मेरी बेबी को गाड़ी बनाकर नहीं दिया तो मैं उसके नजर में बहुत ही ज्यादा गिर जाऊंगा। मेहनत तो करना पड़ेगा। मैं जो भी कमाता हूँ उससे मेरा अच्छा गुजारा हो जाता है, लेकिन ये अमीर लोग हम जैसी गरीब लोगों का हमेशा मजाक उड़ाते हैं। मेरी दोस्त ने मुझे बोला था अगर मैं रोज वीडियो बनाऊंगा और लोग मुझे लाइक सब्सक्राइब करेंगे तो मेरी हालत में सुधार आएगी। लेकिन दोस्तों आप लोग तो मुझे सपोर्ट ही नहीं करते हो। प्लीज दोस्तों इस गरीब को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बस एक बटन ही तो दबाना है। अरे वाह, मेरी मेहनत रंग लाई। फाइनली ये बेड बन गया। आप मेरी बीबी को पैदल कहीं नहीं जाना पड़ेगा।